हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल सोनीज किचन। फ्रेंड्स, आज की हमारी रेसिपी है स्पाइसी चिकन मसाला। ये बहुत ही इजी रेसिपी है, टेस्ट तो लाजवाब है। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी स्पाइसी चिकन मसाला। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले है एक रिक्वेस्ट, आपको अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक कर दे, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ये रेसिपी को शेयर करें और कमेंट करके बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी, आगे जाके आपको कौन सी रेसिपी और देखनी है। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे, प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें। चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, स्पाइसी चिकन मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे हाफ किलो चिकन लिया है। इसे मैंने अच्छे से धोकर क्लीन कर लिया है। हाफ कप हम दही ले लेंगे। दही को मैंने फेंट लिया है। हम ये चिकन को मैरिनेट कर रहे हैं तो इसमें डाल देंगे। मैंने यहाँ पे हाफ इंच के अदरक, 3 से 4 हरी मिर्च, 1 लहसुन को दरदरा पीस लिया है। फ्रेंड्स, आप अगर हॉस्टल में रहते या फिर बैचलर है, आपके पास मिक्सर ग्राइंडर नहीं है तो आप अदरक और लहसुन को घीस ले। हरी मिर्चियों को बारीक काट करके आप डाल सकते हैं। वैसे भी मैंने इसे दरदरा ही पीसा है। यहाँ पे हम स्पाइसी चिकन मसाला बना रहे हैं। ये रेसिपी थोड़ी सी स्पाइसी बनेगी तो इसीलिए हम इसमें हरी मिर्च और लाल मिर्च पाउडर दोनों यूज़ कर रहे हैं। मैं यहाँ पे हाफ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। हाफ टी स्पून हम नमक डाल देंगे। नमक हम बाद में ग्रेवी में भी यूज़ करेंगे। 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर डाल दिया मैंने। थोड़ी सी फ्रेशली कटे हुए हरा धनिया इसमें डालकर मिला लेंगे। इसे अब हम हाथों से अच्छी तरह से मिला करके फ्रीज में हाफ एन आवर के लिए रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। तो चलिए, हम इसे अच्छे से मिला लिए हैं तो अब हम इसे फ्रीज में रख देते हैं। साथ में मैंने यहाँ पे 3 बड़े साइज़ के अनियन को बारीक काट कर ले लिया है। 2 टमाटर का मैंने पेस्ट बनाया है, आप इसे बारीक काट कर भी ले सकते हैं। 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर ले लेंगे। 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, नमक लेंगे स्वाद के अनुसार, थोड़ी सी फ्रेशली कटे हुए हरा धनिया, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़े से क्रश किए हुए कसूरी मेथी और खड़े मसालों में 1 टीस्पून जीरा, 1 बे लीफ को मैंने तोड़ कर ले लिया है, हाफ इंच के दालचीनी के टुकड़े, 3 लौंग, 5 से 6 काली मिरी और 2 हरी इलायची मैंने लिया है। मैंने यहाँ पे कढ़ाई ली है। कढ़ाई गर्म हो गई है। इसमें 2 से 3 चम्मच सरसों का तेल डालकर इसे गर्म होने देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, तेल गर्म हो गए हैं। इसमें हम खड़े मसाले डाल देंगे। इलायची को थोड़ा सा खोल देंगे ताकि इसका फ्लेवर अच्छे से आए। जीरा चटकने लगा है। इसमें हम कटे हुए प्याज डाल देंगे। हाई फ्लेम पे इसका थोड़ा सा कलर चेंज होने तक हम भून लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करनी है। फ्रेंड्स, ये रेसिपी में मैं मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये जो चिकन मसाला है ये मस्टर्ड ऑयल के साथ बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी टेस्टी बनती है। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। अनियन को हमने थोड़ी देर के लिए भून लिया है। थोड़ा सा कलर चेंज होने लगा है और थोड़ा हम इसे भून लेते हैं। अनियन भून गई है। अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट ऐड कर लेंगे और इसे मिला देंगे। इसमें अब हम हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप थोड़ा सा स्पाइसी कम करना चाहते हैं तो लाल मिर्च पाउडर का क्वांटिटी जो है थोड़ी सी कम कर सकते हैं। इसे मिला लें और इसे हम फ्लेम को अभी मीडियम करके ढक करके 2 मिनट के लिए कुक कर लेंगे ताकि हमारा जो टमाटर का कच्चापन है वो चला जाए और मसाला अच्छे से कुक हो जाए। तो इसे ढक देते हैं। 2 मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटाएंगे। ये मसाला अच्छे से कुक हो गई है। अब हम इसमें मैरिनेट किए हुए चिकन को ऐड कर लेंगे। फ्लेम को इस समय स्लो कर दें और इसे अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर ले। ये देखिए, मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें नमक डाल देंगे और फिर से एक बार के लिए मिला लेंगे। नमक पहले भी हमने डाला था तो ध्यान रखें। अब हम इसे ढक करके 3 मिनट के लिए कुक कर लेंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पे ढक देते हैं। 3 मिनट के बाद हम ढक्कन हटाएंगे। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से कुक हो रही है। ये अभी हाफ कुक हुआ है। इस समय हम गरम मसाला पाउडर इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर ज़रूरत पड़े तो आप बीच बीच में एक बार चला करके फिर से ढक कर कुक कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे मिक्सर जार में थोड़ा सा पानी डालकर रखा हुआ था। ये करीब 1/4 कप है। ये पानी को हम इसमें ऐड कर लेंगे। इससे ज़्यादा पानी हमें नहीं डालनी है।
और इसे मिला लेते हैं। फिर से हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे करके 3 मिनट के लिए कुक कर लेंगे। तो ढक देते हैं। फिर से हमने 3 मिनट के लिए कुक कर लिया है। अब हम ढक्कन हटाकर एक बार फिर से चला देंगे। इसका जो कंसिस्टेंसी है अभी परफेक्ट है। एक बार हम ये चिकन के पीस लेकर चेक कर लेते हैं कि अच्छे से कुक हो ही कि नहीं। तो एक फोक ले और इसे इस तरह से चेक करें। ये देखिए बहुत ही अच्छे से कुक हो गई है। हमारा चिकन मसाला बनकर अभी तैयार है। अब हम फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें कटे हुए हरा धनिया डालकर मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी कलर आई है, कंसिस्टेंसी भी परफेक्ट है। ये हमारा चिकन मसाला बनकर तैयार है। एंड में हम इसमें क्रश किए हुए कसूरी मेथी डाल देंगे ताकि इसका टेस्ट जो है और बढ़ जाए। और इसे मिला लेंगे और अब हम फ्लेम को ऑफ करके इसे 1 मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। 1 मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटाएंगे और इसे हम सर्विंग बाउल में ले लेते हैं। वाह, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो लीजिए, तैयार है हमारा स्पाइसी चिकन मसाला। देखा ना आपने ये कितना इजी था। तो एक बार ये रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें। ये चिकन मसाले को आप राइस और रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।